तो जो हमारे लंग्स साउंड्स होते हैं वो 3 टाइप के होते हैं, वेसिकुलर, ब्रोंकोवेसिकुलर और एक ब्रोंकियल। तो ये 3 टाइप के हमारे नॉर्मल लंग साउंड्स होते हैं। अब हम ये जो तीनों लंग साउंड्स होते हैं ये जब हमारा ब्रीथिंग पैटर्न होता है, हमारा ब्रीथिंग पैटर्न भी 2 टाइप का होता है, एक आउटसाइड्स ऑफ ब्रीथ और एक इनसाइड्स ऑफ ब्रीथ। जब हम इनसाइड्स ब्रीथ करते हैं तो उसको बोलते हैं इंस्पिरेशन या फिर इनहेल बोलते हैं, क्योंकि जो हमारा ऑक्सीजन या फिर हमने जो एयर का अमाउंट हुआ है वो हमने इनसाइड्स ऑफ विंड पाइप से बॉडी को इनसाइड्स लिया है। ये था हमारा इंस्पिरेशन। जब हम एक्सपीरेशन करते हैं तो क्या करते हैं कि एक्सपीरेशन में जो हमारी ब्रीथ होती है या फिर सांस होती है उसको हम बाहर साइड को छोड़ते हैं, आउटसाइड्स ऑफ बॉडी। तो उसमें क्या करते हैं कि कार्बन डाइऑक्साइड को एक्सेल मतलब आउटसाइड एनवायरमेंट्स में हम छोड़ देते हैं। तो ये थे हमारे 3 साउंड्स के लंग साउंड्स, वेसिकुलर, ब्रोंकोवेसिकुलर और एक और हमारा जो तीसरा था वो एक ब्रोंकियल था। तो जो ब्रोंकोवेसिकुलर था जो ब्रोंकोवेसिकुलर था वो हमारा मोस्ट ऑफ लंग्स की सरफेस पे मिल जाएगा, और जो हमारा ब्रोंकोवेसिकुलर है वो हमको कहाँ मिल जाएगा, एंटीरियर चेस्ट पे मिलेगा। और जब हमारा थर्ड लंग साउंड्स है वो ब्रोंकियल, जो ब्रोंकियल लंग साउंड्स है वो कहाँ पर मिलेगा, हमारे ट्रैकिया पर, विंड पाइप पे, ट्रैकिया पे मिलेगा। अब हम इसका क्या देखेंगे कि मतलब जो लंग्स साउंड हमने पढ़े, मतलब हम जो लंग साउंड्स पढ़ते हैं तो क्यों पढ़ते हैं, इसका क्या मतलब क्या क्लिनिकल कोरिलेशन होता है, क्यों पढ़ते हैं। तो इसका ये आइडेंटिफिकेशन और इसका इम्पोर्टेंस, क्लिनिकल इम्पोर्टेंस ये होता है कि जब हमको ये लंग्स साउंड्स नहीं मिलते हैं, जब हम पेशेंट या कोई पर्सन का चेस्ट ऑस्कल्टेट करते हैं ऐसा कार्डियो पल्मोनरी कंडीशन में, तो जब हमको ये तीनों साउंड्स वेसिकुलर, ब्रोंकोवेसिकुलर और एक ब्रोंकियल, ये तीनों लंग्स साउंड्स नहीं मिलते हैं, जब नहीं मिलते हैं तो इनके एब्सेंस में हमको अदर लंग्स साउंड्स मिलते हैं, जैसे कि क्रैकल, रोंकाई, बीसिंग, ये हमको ये लंग्स साउंड्स मिलते हैं। फिर इसमें हमको क्लिनिकल कोरिलेशन होता है, क्योंकि इस कंडीशन में पेशेंट को कोई कार्डियो पल्मोनरी रिलेटेड इश्यूज है, इसलिए हम ये नॉर्मल लंग्स साउंड्स हमको पता होने चाहिए। 3 टाइप के थे, फिर से हम कोरिलेट कर लेते हैं, वेसिकुलर, ब्रोंकोवेसिकुलर और एक ब्रोंकियल था। तो जो वेसिकुलर था वो हमारे लंग्स सरफेस पे मिल जाएगा हमको ऑस्कल्टेट करने, और जो हमारा सेकंड था ब्रोंकोवेसिकुलर तो ये हमको एंटीरियर चेस्ट पे मिलेगा मोस्ट ऑफ, और जो हमारा थर्ड था वो ब्रोंकियल है, बिकॉज विंड पाइप, तो वहाँ से हमारी एयर की एंट्री होती है, तो वो हमारे विंड पाइप ट्रेकिया पे हमको ऑस्कल्टेट करने को मिलेगा। थैंक यू, दैट्स ऑल। ये थे हमारे नॉर्मल लंग साउंड्स, और उसमें हमने क्लिनिकल कोरिलेशन में बताया कि जैसे कि क्रैकल्स, रोंकाई और बीसिंग, ये हमारे लंग्स के अबनॉर्मल ब्रीदिंग पैटर्न साउंड्स हैं, जो कि हमको क्रॉनिक ऑब्स्ट्रक्टिव पल्मोनरी डिसीज में और रिस्ट्रिक्टिव पल्मोनरी डिसीज में मिलेंगे। थैंक यू।